ब्लॉगिंग लाइफ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सब लोगों का वेलकम हो गया हमारे इस व्लॉग में। आज हमारा सेकंड व्लॉग है डेली व्लॉग चैलेंज का। आज सेकंड व्लॉग है। आज है जी 2 जनवरी 2022। आज सबसे पहले हमारा काम है, हमने जाना है जी मोची के पास। और मोची से ना हमने हमारे इस बैग की ये ज़िप एक ख़राब है, बेसिकली ये ज़िप ख़राब है, तो हमने ये ज़िप सेट करवानी है। और ज़िप सेट करवाने के बाद हमने जाना है हमारी बाइक की सर्विस करवाने। तो चलते हैं पहले मोची के पास और इसको इस बैग की ज़िप सेट करवाते हैं। अभी ना हमने भाई को बैग दे दिया है, भाई कह रहे हैं सेट हो जाएगा, 40 रुपये लगेंगे। तो मैं अभी कच्चा हो जाता हूँ अपनी बाइक की सर्विस करवाने। सर्विस करवा के फिर वापसी भी हमने भाई से बैग उठाना। ओके सो गाइस, बैग देने के बाद हम यहाँ आ चुके हैं सर्विस करवाने। ये भाई हमारी बाइक को खोल रहे हैं और हम हमारी बाइक की सर्विस करेंगे। हम ये शेल का मोबाइल लेके आए हैं, 360 रुपये का हमें ये मोबाइल मिला है। और वो फ़िल्टर पड़ा है, फ़िल्टर का खाली डब्बा पड़ा है। ब्लॉगिंग लाइफ, वो हमारे पास फ़िल्टर का खाली डब्बा पड़ा है। फ़िल्टर हमें मिला है जी 70 रुपये का। हमारी बाइक की सर्विस हो गई। हमने जाना है बार्बर की शॉप पर। बार्बर की शॉप पर हमने ये थोड़ी सी अपनी दाढ़ी सेट करवानी है। और मैं भी जो है वो हेयर कट भी करवा लें, लेकिन हेयर कट का कंफर्म नहीं है। तो अब चलते हैं हम बार्बर की शॉप पर। ओके सो गाइस, मैं यहाँ पर आ चुका हूँ चाचू के पास अपनी जो है वो दाढ़ी सेट करवा। लेकिन ना यहाँ चाचू के पास थोड़ा सा रश है, तो हमें वेट करना पड़ेगा। पहले इनका काम हो जाए फिर हम अपना काम करवाएंगे। More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain. सो गाइस, हमने जो है वो हमारी दाढ़ी सेट करवा ली है। तो अब हम चलते हैं मोची के पास, अपना हमने बैग उठाना है। तो बस जाके फिर हम अपना बैग उठाते हैं। हम यहाँ पे भाई के पास आ चुके हैं और हमारा जो बैग है वो सेट हो चुका है। तो अब हम बैग को उठाते हैं और चलते हैं घर। हमारा बैग जो है वो बिल्कुल सेट हो चुका है। तो बस दोस्तों, आज के इस व्लॉग में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएं।